क्या आप भी मानते हैं कि अदरक और शहद हर तरह की खांसी में फायदेमंद होते हैं? मिथ: अदरक शहद हर खांसी का रामबाण इलाज है। फैक्ट: आयुर्वेद के अनुसार अदरक शहद कफज खांसी, बलगम वाली में बहुत फायदेमंद है, लेकिन पित्तज खांसी, सूखी जलन वाली, गले में खराश वाली में यह और जलन बढ़ा सकता है। इसीलिए खांसी का इलाज करने से पहले उसकी प्रकृति समझना जरूरी है। और ऐसे ही सही आयुर्वेदिक तथ्य जानने के लिए जुड़े रहिए नेचुरल साइंस।